तो गाइस फाइनली हम कंपनी के अंदर आ चुके हैं, जो कि ये मेरी मशीन है CNC। अगर किसी को पता होगा गाइस आप लोग कमेंट में बताना। अभी तो फाइनली हमारे पास कुछ काम वगैरह नहीं है, फालतू बैठे रहेंगे अभी इधर। जब मोबाइल पे मैसेज आएगा ऑनलाइन, हमारा जो काम आता है वो ऑनलाइन मैसेज पे आता है गाइस। अभी आप सबको दिखाएंगे जब काम आएगा, जब CNC मशीन हम चालू करेंगे, इसमें बनाएंगे जो काम आएगा उसका, तो आप सबको दिखाएंगे इसमें क्या क्या बनता है। ये हमारी मशीन है, पीछे ऊपर से एक बात और गाइस, ये जो मशीन है बिना AC के नहीं चलती। अगर ये गर्म होगी तो फिर मशीन ख़राब हो जाएगी गाइस। आप सब देख सकते हो, ये मेरा कुर्सी रहा, मैं इस पर बैठ